तो ठीक है, जो मन कर रहा है वो करते जा रहा हूँ। हाँ, अपने अपने अनुभव के आधार पर मैंने शुरू में एक बात कही थी आपको, हाँ या ना, तो मैं यहाँ उतरा हूँ ना तो 100% हाँ मैं उतरा हूँ। 1000 अड़चने आए, 1000 लोग टांग खींचे, 1000 लोग कमेंट में गाली दें, कोई फर्क नहीं पड़ता। दो, कितनी दोगे? हमने फौज में इतनी गाली कहीं, फर्क नहीं पड़ता अभी। और मुझे पता है ना मैं सही कर रहा हूँ। अगर मुझे पता है कि मैं अपनी जगह सही हूँ तो दुनिया मेरे खिलाफ हो जाए, क्या फर्क पड़ता है? आप अपने आप से सेटिस्फाई होने चाहिए। जिस दिन मुझे अंदर से फीलिंग आएगी कि नहीं यार मैं गलत हूँ, उस दिन सारी दुनिया ठीक है। आपको नींद नहीं आएगी रात को कि नहीं यार मैं बेईमान हूँ, गलत कर रहा हूँ लोगों के साथ, यहाँ से नींद नहीं आती। ये सत्य है। हमारे तो चेहरे पर मजे दिखाई दे, आनंद में है प्रभु, ऊपर वाले कृपा है, लगे जा रहे हैं, किसानों का भला कर रहे हैं। इसमें हिंदू भी आ गए, मुसलमान भी आ गए, सब सारी दुनिया घुस गई इसके अंदर। अपने को कोई लेने देना नहीं, जिसे जो जहाँ कुछ करना वो करो। वो विषय अलग है, किसी ये किसान का विषय है वो। भैया सीधी सी बात है, जय जवान जय किसान। हम तो जय जवान करके आ गए, जय किसान करने में लगे हैं।